हे गाइज, वेलकम टू अशोक पॉल ब्लॉग्स। और दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छा हूँ। और दोस्तों, अभी सुबह के 9 बज रहे हैं। और दोस्तों, आज मैं एक आम का पेड़ लाया हूँ, जो कि अपने द्वार पर उसे लगाऊंगा। क्योंकि दोस्तों, हमारे द्वार पर देख सकते हैं ये एक केला का पेड़ है। और दोस्तों, मैंने आज सोचा कि क्यों ना अपने द्वार पर एक आम का पेड़ लगा दिया जाए। दोस्तों, आइए आप लोगों को दिखाते हैं उस आम के पेड़ को, जो कि मैंने आज ही इसे ख़रीदा है। ये देख सकते हैं आप लोग कि ये हमारा आम का पेड़ है दोस्तों, जो कि मैंने आज ख़रीदा है। इसे मैं अपने द्वार पर लगाऊंगा। दोस्तों, आइए आप लोगों को हम दिखाते हैं कैसे इस पेड़ को हम लगाएंगे।
फाइनली हम लोग आम का पेड़ लगा दिए हैं, ये देख सकते हैं लगा दिए हैं और इसमें पानी डाल दिए हैं। और दोस्तों आप लोग भी अपने द्वार पर पेड़ लगाइए ताकि वातावरण अच्छा बना रहे। और अभी तक जो बंदे हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।